तो अक्षु दवाई पिएगी। इसके बहुत दुख रहा है, बुखार आ रहा है। ये देखो, ये दवाई है। ये अक्षु देखना, हाथ से लेके पिएगी। देखो बहुत होशियार है। और ये दवाई पिएगा, देखिए इस तरह आप बच्चों को दवाई पिलाइए। अले ये क्या कर दिया, कपड़े खराब कर दिए। वो चोटी उधर रखो, ये साहब को। और ये क्या कर दिया, दवाई धोल दी। ओहो, अब ये दवाई हो गई है। अब थोड़ी सी मीठी मीठी दवाई और पियेंगे। अभी इसको खांसी हो गई है और इसका बुखार आ रहा है। ये देखो अभी पीएगी। ये देखो अक्षु जट से पीती है। ये कम तो नहीं पिलानी पड़े, आदत नहीं मेरी। देखो वीडियो बता चुके नहीं। चलो थैंक यू बोलो, थैंक यू।